अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बोल वसीम। इंग्लैंड वर्सेस न्यूजीलैंड और पाकिस्तान देख रहा होगा बाहर से। तो ये दो मुल्कों का मैच नहीं है, बल्कि सारी टीमें इसको देख रही होंगी और पाकिस्तान टीम को तो शायद आज नींद भी नहीं आएगी इस मैच के चक्कर में, क्योंकि सबसे ज़्यादा टेंशन पाकिस्तान टीम को होनी है। अगर इंग्लैंड ये मैच जीतता है तो डेफिनेटली फिर तो यही लग रहा है कि इंग्लैंड आगे चला जाएगा और उनके साथ न्यूजीलैंड भी चले जाएंगे। और अगर न्यूजीलैंड मैच जीतता है तो फिर डेफिनेटली पाकिस्तान के चांसेस हैं, लेकिन पाकिस्तान को अपना आखिरी मैच बांग्लादेश से जीतना होगा, विच इज़ नॉट गोना बी ईजी टू बी ऑनेस्ट। जिस तरह की परफॉर्मेंस आज दी है बांग्लादेश ने अगेंस्ट इंडिया, तो काफ़ी मुश्किल होगा पाकिस्तान के लिए वो मैच जीतना। लेकिन यही सिनारियो है कि न्यूजीलैंड कल मैच जीते, पाकिस्तान अपना आखिरी मैच बांग्लादेश से जीते और फिर हम आगे जा सकते हैं। कंडीशंस की अगर हम बात करते हैं जी, चेस्टरली में अभी तक की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं जी, बड़ा ज़बरदस्त बैटिंग पिच वहाँ पे तैयार हो रहा है। बाउंड्री वहाँ पे काफ़ी बड़ी है, लेकिन बैटिंग पिच तैयार हो रहा है। अगर बैटिंग पिच हुआ, बेल्टर हुआ, तो डेफिनेटली आपको फेवरेट इस मैच में इंग्लैंड ही नज़र आएगा। उन्होंने मोमेंटम भी गेन किया है अगेंस्ट इंडिया, अच्छी परफॉर्मेंस उन्होंने दी है। तो अच्छा पिच हुआ तो सारी बैटिंग लाइनअप इनकी अच्छी नज़र आएगी। अगर थोड़ी सी ट्रिकी सिचुएशन आई तो यही बैटिंग लाइनअप आपको काफ़ी हल्की बैटिंग लाइनअप नज़र आती है और उसका भरपूर फ़ायदा न्यूजीलैंड को होगा, क्योंकि सीमिंग ट्रैक के ऊपर जब बॉल थोड़ा यहाँ पे स्विंग होगा एयर में, तो उनके बॉलर्स भी अच्छे हैं न्यूजीलैंड के, उनके बैट्समैन भी इन कंडीशंस को बेहतर तरीके से टैकल करते हैं। न्यूजीलैंड के लिए क्या होगा, लेट्स सी। टॉप ऑफ द ऑर्डर वो हेनरी निकल के साथ जाते हैं या वापस मनरो को लेके आते हैं, क्योंकि सबसे बड़ा उनका प्रॉब्लम यही चल रहा है। और सेम ओल्ड स्टोरी कि दो ही बैट्समैनों पर ज़्यादा वो रिलाई कर रहे हैं, विलियमसन एंड रॉस टेलर। और उसके बाद इंग्लैंड में देखते हैं तो खास चेंज उस तरह नज़र तो नहीं आती, अनलेस के पिच ऐसा हो कि मे भी उनको एक स्पिनर वापस लाना पड़े, मोइन अली आके टीम के अंदर आए और एक फास्ट बॉलर कम हो जाए। लेकिन जो लास्ट मैच का उनका कॉम्बिनेशन था मुझे वो पसंद आया था कि बॉलिंग भी पूरी थी उनके पास और लंबी बैटिंग भी थी। तो कल के मैच का जी हमारी तो यही ख्वाहिश है जी कि इंग्लैंड की टीम कल हारे और पाकिस्तान की टीम किसी तरीके से सेमीफाइनल्स के अंदर आ जाए। लेकिन एक अच्छा मैच होगा और उम्मीद है कि जी क्लोज मैच होगा, जो भी टीम जीते। क्योंकि अगर पाकिस्तान सेमीफाइनल्स में नहीं पहुंचता तो दे कैन ओनली ब्लेम देमसेल्व्स, क्योंकि अब उनको ये मैच देखना पड़ रहा है, वो मैच देखना पड़ रहा है। आपने ऑस्ट्रेलिया वाला मैच या वेस्ट इंडीज़ वाला मैच जीता होता तो आज ये प्रॉब्लम आपको देखने नहीं आनी थी। लेकिन ये ना हो कि कल कोई ड्रॉप सीन हो जाए। और ड्रॉप सीन क्या हो सकता है कि अगर बारिश होगी मैच में, मैच का रिज़ल्ट ना आया तो फिर न्यूजीलैंड भी आगे, इंग्लैंड भी आगे और पाकिस्तान का कोई चांस नहीं बनेगा, क्योंकि रन रेट पे हम बहुत पीछे हैं। तो आई होप कि कल वेदर स्टेज ड्राई, अच्छी क्रिकेट देखने को मिले, जो टीम अच्छा खेले वो जीते। लेकिन पाकिस्तान की जैसे चीज़ें चल रही हैं, मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान टॉप 4 में आ सकता है।